हलक एक घने जंगल की नदी के किनारे खड़ा है, गुस्से से बंदरों के एक समूह को घूर रहा है। जैसे ही हलक गुस्से में दौड़ता है, बंदर चारों ओर भागते हैं। पूरे दृश्य में उथल पुथल मच जाती है। एक साहसी बंदर चट्टान पर खड़ा है, हलक से निपटने के लिए चुनौती देता है, जबकि हलक हवा में कूदता है। जैसे ही एक बंदर ने नारियल फेंका, हलक के चेहरे पर आश्चर्य और मनोरंजन का मिश्रण दिखाई देता है। हल्क अब पूरी तरह से मजेदार मूड में है, बंदरों के साथ हंसते हुए, और अचानक यह लड़ाई एक मजेदार खेल में बदल जाती है। हल्क अब बंदरों के साथ दोस्ती का जश्न मना रहा है, हंसी और खेल से भरी एक नई बंधन बनाता है। हल्क अब नदी के किनारे आलू के साथ बैठा है, बंदरों के साथ साझा करते हुए उनके बीच एक अनोखा बंधन बन रहा है। हल्क अब बंदरों की आवाजें निकालता है और उनके साथ नाचने लगा है, जो सभी को आनंदित कर रहा है।